नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका जय माँ भवानी गोट फार्म यूट्यूब चैनल पर। इस वीडियो में मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ बीटल नस्ल की पठिया व बकरे। ये सभी ओरिजिनल बीटल नस्ल की पठियाँ हैं जिनकी उम्र है 3-4-5 महीने की। देखिए, बहुत ही खूबसूरत और A1 क्वालिटी की बकरियाँ हैं। सभी देखो 3-4-5 महीने की पट्टियाँ ये दिख रही है सामने जो सभी ओरिजिनल बीटल नस्ल की। देखिए, इनकी वाइट एज है, लंबे कान है, 3-4-5 महीने की। जिस भाई को भी बीटल नस्ल में मेल और फीमेल चाहिए, स्क्रीन पर मेरे नंबर प्लेस हो रहे हैं, उन पर आप कॉल कर सकते हैं या मेरे फार्म पर भी आ सकते हैं। मेरे फार्म का नाम है जय माँ भवानी गोट फार्म, जो अजमेर से 25 किलोमीटर जयपुर रोड की शनगढ में स्थित है। जिस भाई को भी बीटल नस्ल में बकरे व बकरियां चाहिए, आप मेरे फार्म पे आएँ या मेरे नंबर पर कॉल करें। इनकी कीमत रखी गई है 300 रुपये पर केजी। बीटल नस्ल की बकरी की कीमत 300 रुपये पर केजी है। सभी बकरियां A1 क्वालिटी की है। देखिए, इसके कितने लंबे कान है, ओरिजिनल बीटल नस्ल की वाइट आँख है, कितनी खूबसूरत है। देखिए, ओरिजिनल बीटल नस्ल की। धन्यवाद।